الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بہت ہی أهم مسألة إن شاء الله أميد आ, सुनेंगे, आ, सुनेंगे आ, आ, तो आपके, आपके में इजाफा आपके भी, भी होगा, होगा अगर पहले पता, पता, पता होगा तो रीन्यू हो जाएगा अक्सर ये अकसर मसाला पेश आ जाता, जाता है कि अगर, अगर मस्जिद में, में आ, हम, हम सुन्नत असर और रिशा की खसूस असर और रिशा की सन्नत अदा कर रहे थे जो चार पहले होती है और वहाँ पर ही असर या इशा की जमात कायम हो गई तो, तो अब ये, ये सुन्नते जो, जो हैं चार, चार की बजाय दो पढ़कर क्या जमात में शामिल हो सकते हैं? हैं ये चार ही पढ़नी पड़ेगी तो आइए इसके बारे में कुछ अर्ज करने की कोशिश करता हूँ तो अगर कहीं ऐसी सूरत पेश आ जाए कि आप असर की जो चार सुन्नतें हम गैर मुअक्कदा होती नफल नमाज जो होती वो पढ़ रहे थे तो इस सूरत में आ, असर या ईशा की सुनत ग पूरी करके जमात में शामिल हो जाएंगे, जबकि तीसरी रकत लिए के लिए खड़ा लिए ना हुआ हो क्योंकि क्यूके गैर मुदा नफल के हुक्म में है और नफल में हर दो रकतें जुदा गाना शुमार की जाती है और अगर तीसरी के लिए खड़ा हो गया तो फिर चार रकते पूरी कर ले तो अब चार पूरी करनी पड़ेगी अब नहीं छोड़ सकते आ, अगर नफल, नफल नमाज पढ़ता हो कोई तो इनको, तो इनको मुतलकन नहीं तोड़ सकते नफल नमाज तोड़ने की इजाजत नहीं है हाँ इसकी आ, दो रकतें पूरी, पूरी करेगा दो रखते पूरी की, की दो रखते पूरी, पूरी करके, करके अब सलाम फेर के जमात वगैरह के साथ जो मिल सकते हैं इमाम सुन्नत मोलाना शाह इमाम अहमद आपसे एक सवाल हुआ शरामतीन शरा इस मसला के बारे में क्या फरमाते हैं कि एक शख्स ने चार, चार, चार। नमाज सुन्नत या नफल की नीयत करके शुरू की अभी दूसरी रकात की तरफ उठा था कि नमाज फर्ज की जमात के लिए तकबीर हो गई नफल और सुन्नत अदा करने वाला चार पूरी करे या दो पर इतफा कर ले बाकी दो रकात अदा करे या ना तो आपसे सवाल आप पूछा, पूछा गया तो इसके भी जवाब में आपने, आपने फरमाया नम... नम... अदा करने वाला नमाजी, नमाजी सना सना से के आखिर तक, तक, तक जो पहली, पहली दो रकात में है अभी तीसरी रकत की तरफ इसने क्या नहीं किया कि फर्ज खड़ी हो गई तो ऐसे शख्स पर लाजिम है कि वो इन्हीं दो रकात पर इक्तिफा करे

शुरू किए थे।, थे और जमात कायम हो गई तो कत न करे बल्कि दो, दो रकत पूरी कर ले, ले। अगरचे पहली, पहली का सजदा भी ना किया हो और तीसरी पड़ता हो तो, तो, तो चार, चार पूरी कर ले तो हासिल कलाम ये है कि अगर असर की चार या ईशा की चार रकत की नियत करके आप खड़े हो गए थे पहली जो चार मुक्दा सुन्नतों की बात हो रही है तो अब दो रकत पढ़ आपकी पूरी नहीं हुई थी, थी। जमात खड़ी हो गई तो आप दो रकत पढ़कर सलाम फेर कर जमात के साथ, के साथ मिल सकते हैं।, हैं और ये जो और ये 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 पीछे रह गई दो रकत ये इनकी कजा की भी हाजत नहीं है जो दो रकत बाकी थी इनकी कजा आपके जिम्मे नहीं है क्योंकि नवाफिल की हाथ दो रकत अलग नमाज है जब तक दूसरी शुरू ही नहीं की तो अभी तक वो आप पर लाजिम नहीं हुई तो आपने दो रकन नफल पढ़ के सलाम फेर दिया जमात के साथ मिल गए तो आपने दुरुस्त किया है इसमें कोई हर्ज नहीं अल्लाह अल्ला कमल की तोफी कत फरमाए आमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि आमी